डायरेक्ट है ऐसे लग रही है हवा घूम के आ रही है ना सारी। और ठंडा लगता है। ये नहा के निकले हैं ना। जब पास में बैठा जब बहुत दिक्कत कर रहा है क्या बात है तो भी कुछ फेवर नहीं करता यहाँ तो मैं रह गया इसी का फेवर कर तुम्हारे साथ हो रहता मेरे साथ में ज्यादा रहे ना फिर सब तकते जगते रहे बरसात तो वहाँ की रहा ही है मेरे तो जोन सी लगा
उड़ती तेरा ही वेगा अब बता कर लो क्या करूँ चली गई चल मैं पीछे लगा चला रहा है गजब ओ कमाल मेरे मारी समझ तुझे तो मैं देख लूँ तुझे तो देख लूँ तो पाँच हफ्ते रह गए
10 छुट्टी बच गई होंगी। क्या मिला है? 16 मिला है ना। कल इधर 5 में अरे जो बंदी की है 7.5 परवेज तो मिला। कौन सी एक और छुट्टी के पैसे मिला पैसे वालों की गिनती ना करो। मैं तो इच्छा है लेनी ले लो, अब मिलती ही नहीं कर रही। बाकी लोगों के लिए फोन कर दे। पता ही नहीं जो सही ना रेट आता लेट आया था अभी। काम क्या करना मैं, सारा काम हम ही करेंगे क्या। आधा मील बांध दिया सामान अपने प्लेटफार्म पर नोट सर किसी पे मार रहा होता है। सामान कोई चाहिएगा तो ये कहीं नाम के रख रखे बदल में दीजिएगा। मेरे लेकर टैग वो फोन को काट लगे। अब सारे बोल्ट तो नहीं रहेंगे हमें यार। अब हम पुराने लगाते रहे, कुछ तो काम इनसे भी करवावे। हमारी मार्टिन वाला काम है। मार्टिन को लोगों घंटा खड़े हो जाए उसके सब ठाल ले। आराम चले चले क्या को आज दे दे कल को देंगे। ले जा भाई 12 बोल्ट थे, 12 के 12 नहीं लेके ना तो गए यार, हमारा काम रुक रहा है। पता चल लेगा ढूंढ जितने हैं तो नहीं ले जा सारी, हम नहीं करेंगे अपना काम। हम भी करेंगे काम तुम्हारा करता ट्रा रही है बस इन लोग वैन दे दी इन्होंने सारी भाई। इन्होंने सारी लड्डू अब लड्डू नहीं मिलना। नहीं आज यार लड्डू तो ऐसे खिलवाओगे, कोशिश नहीं लड्डू खिलवाओगे। जिस चीज़ की लाए होएगा ना वही होएगा। नहीं चाय पिलवा दो, कभी कहता पिलवा दो, बिस्कुट पिलवा दो, ये बड़े बात है। पेनल्टी तो 14 दिन 22 और बढ़ा ले।
रही है तो और थोड़ी इनकी बताओ कैसे तू देख अधूरे उस्ताद भी चल रहे ऐसे ही काम करें
नहीं तो फिर मैं ना बैठेंगे दिल्ली आते हैं एकदम यहाँ जिसका लिखा है वो हाँ जी हाँ शक्कर भी गए शक्कर में बारिश तो पड़ रही है गर्मी ना पड़े तो बारिश आ जाओ जब गर्मी पड़ेगी जब तो बारिश आएगी बारिश में सारे इलाके सिला दिए ज़्यादा बड़ी रात ही नहीं पड़ी है नानी हवा चल रही ना क्या मुझे लगा है नान 3-4 तारीख पास एक बार लिखवा दे पर्चा करते बस व्हाट्सएप ज़्यादा मारता बताए वो फिर क्या कर रहे हैं बोला जयपुर के हमारे उसमें एक कंकर डालते हैं और फौजी की भी यही थी फिर जयपुर करें एक डालते हैं फौजी ने जब एक साल में 2 गड्ढे भर दिए और उसका एक भी नहीं भरा जब लाइट आकर कब लाट आकर तो ये देख पड़ोसी तो बैंक भर ही देगा वो 3 महीने में 2 गड्ढे भर दिए तो उसका एक साल में नहीं भरा गया तो इसलिए कहते हैं वो पूरा कोटा 2 महीने का 9 महीने तक का करते हैं पहले बोला आ जाए लेकिन ये मना कर ये बोल रहे 2 दिन तक कितना कहना पड़े भाई फोन है ना रखते हैं जल्दी आ जा
दौड़ा देगा तू। बाबू भैया क्या कर रहे थे? तुम्हें देख तो दे रहे
यहाँ तो बारिश हो रही है, यहाँ तो बारिश हो रही है।